સર્વેલન્સ સ્ટાફના પોલીસ સબ ઇન્સ્પેક્ટર યુ એન જાડેજા સાહેબ તથા પોલીસ કર્મચારીઓ ખટોદરા પોલીસ સ્ટેશન વિસ્તારમાં પેટ્રોલિંગમાં હતા તે દરમિયાન પોલીસ કોન્સ્ટેબલ મહેન્દ્રસિંહ પ્રભાતસિંહ તથા નિકુલભાઈ ભૂપતભાઈ નાઓને અંગત બાતમીદાર મારફતે બાતમી મળેલ કે ઉદના મગદલ્લા રોડ નવજીવન સર્કલ પાસે એક કાળા કલરની અલકાધર ફોર વ્હીલ ગાડી નંબર જી જે સોળ ડીજી સિત્તેર સિત્યોતેર વાળીમાં એક ઇસમ એમડી ડ્રગ્સ રાખી વેચાણ કરે છે અને હાલમાં તેની ગેરકાયદેસર એમડી ડ્રગ્સ વેચાણની પ્રવૃત્તિ ચાલે છે જે વાતમી આધારે ઉપર અધિકારી બાતમીથી વાકેફ કરી પંચો તથા એફએસએલ ને સાથે રાખી સદર જગ્યાએ રેડ કરતા હકીકત મુજબના આરોપીઓ મળી આવતા તેમની પાસેથી નશામુક્ત નશાયુક્ત માદક પદાર્થ મેફેડ્રોન ડ્રગ્સ ત્રણ પોઈન્ટ રૂપિયા એકત્રીસ હજાર સો રોકડ રૂપિયા બે લાખ સોળ હજાર તથા એક ઇલેક્ટ્રિક વજન કાંટો કિંમત રૂપિયા પાંચસો તથા બે મોબાઈલ ફોન કિંમત રૂપિયા સિત્તેર હજાર તથા એક અલકાજર ફોર વ્હીલ ગાડી નંબર જી જે સોળ ડીજી સિત્તેર સિત્યોતેરની કિંમત રૂપિયા બાર લાખ મળી કુલે રૂપિયા પંદર લાખ સત્તર હજાર છસોનો મુદ્દામાલ કબજે કરી આ ગુનામાં પકડાયેલ આરોપી વિશાલ प्रकाशचंद चंद शाह मोहम्मद इब्राहिम फ्रूटवाला ने गिरफ्तार कर सुबह पुलिस को इन्फॉर्मेशन मिली कि एक होंडे की अलकाजार गाड़ी है उसमें एक व्यक्ति ड्रग लेके आ रहा है तो इस सूचना के ऊपर अपना उदना मकदला रोड पे नवजीवन सर्कल के पास में गाड़ी को ट्रैक किया गया और जब गाड़ी की तलाशी ली गई तो उसमें तीन पॉइंट ग्यारह ग्राम एम डी ड्रग्स मिला जिसकी कीमत इकतीस हजार एक सौ रुपये जितनी है इसके अलावा उसमें दो लाख सोलह हजार रुपये रोकड़ और एक इलेक्ट्रॉनिक छोटा कांटा जो सोनी जो सोने की दुकान वाले हैं वो सोना चांदी का वजन करने के लिए काम में लेते हैं वैसा एक छोटा वाला इलेक्ट्रॉनिक कांटा मिला तो बाद में जो व्यक्ति अंदर था गाड़ी में वो विशाल प्रकाश चंद्र शाह है ये रांदेड़ का रहने वाला है और वहाँ पे एच पी गैस की एजेंसी चलाता है तो इससे पूछताछ की गई तो इसने बताया कि इलेक्ट्रॉनिक कांटा ये कई दिन से ड्रग ले रहा है और जब ये ड्रग खरीदता है तो कई बार इसको ऐसा लगा कि मुझे ड्रग कम दे दिया गया तो उसको वहीं पे ख़रीदने के बाद में ये उसका वेट करता है और इसीलिए उसने वो गाड़ी में छोटा वाला कांटा जो है परमानेंट साथ रखता है बाद में पूछताछ में उसने बताया कि उसने ये ड्रग जो है वो मोहम्मद फारूक इब्राहिम फ्रूट वाला ये खाटकी वार्ड लाल गेट का रहने वाला है उससे ये ड्रग खरीदा था और कंटिन्यू कई दिन से उससे ये ड्रग्स ले रहा है और इस एरिया में आने का रीज़न था कि वो नॉर्मली जो पोस्ट एरिया है वहाँ पर आके डिलीवरी लेता था कि यहाँ की सड़कें खुली होती है इस तरह का उसको माइंड में था कि यहाँ से भागना अगर कुछ हो भी तो यहाँ खुली सड़कें हैं छोड़ी तो यहाँ से भागना आसान होता है इसलिए वो यहाँ के डिलीवरी रहता था और रंधे का रहने वाला है और बाद में मोहम्मद फारूक से पूछताछ की गई तो उसने बताया कि वो मुंबई से कोई नाइजीरियन से कंटिन्यू ड्रग खरीद रहा है कई दिन से और यहाँ पर कुछ कुछ जो ग्राहक हैं उनको बेच रहा है और उसका इंट्रोगेसन अभी चालू है और विशाल के ऊपर कोई भी गुना नहीं है और फारूक के मोहम्मद फारूक जो है उसकी गुनाई हिस्ट्री और उसका अब अवनवा समाचार जो जोता रहो पी ट्वेंटी फोर न्यूज गुजरात